अस्सलाम वालेकुम। बीतल गोट लैंड फार्म से खुश आमदीद। माशाल्लाह से हमने जो जिस नस्ल की बकरी रखी है ट्रेन सर्वाइव कर रही है। इनकी खुराक जो है बेहतर तरीके से जी माशाल्लाह से बड़े बड़े बच्चे हैं, उनका एक ही सिस्टम कर दिया। बड़ों बच्चों को जो है प्रोबायोटिक ऑयल वाला दूध हम अभी दे रहे हैं। हम इनके लिए खुली छाँव का और हवा का इंतज़ाम कर रहे हैं। इंशाल्लाह जल्द वहाँ पे हमारी शिफ्टिंग हो जाएगी। माशाल्लाह से बेहतरीन।